ऐसी साइकोलॉजी ट्रिक्स जिनसे आप लोगों की ऐसी की तैसी कर सकते हो, इसीलिए वो आपको पता नहीं होनी चाहिए, लेकिन मैं बताऊंगा। बड़ा हरामी हो। सबसे पहले सबसे जरूरी, अगर आप किसी से जबरदस्ती हाँ बुलवाना चाहते हो तो आपको कुछ भी पूछते वक्त अपने सर को ऐसे ऊपर नीचे हिलाते हुए पूछना है। ऐसा करके आप इनडायरेक्टली सामने वाले को फोर्स कर रहे हो। इससे ज्यादा चांसेस है कि वो आपके काम के लिए यस ही कहेंगे। नेक्स्ट, जब भी आप कुछ ऑर्डर करते हो जैसे पिज्जा या स्टारबक्स, तो वो आपका नाम पूछते हैं, तो आपको सिंपली उनके नेम टैग पर देखकर उनका ही नाम बताना है। इससे उनका रिएक्शन देखने लायक होगा और आपको बिल्कुल सीरियस रहना है। नेक्स्ट, अगर आप किसी से पहली बार मिले हो तो जाते वक्त उनसे बोल देना कि तुमसे दोबारा मिलकर अच्छा लगा और सीधा निकल जाना। इससे वो कंफ्यूज ही होते रहेंगे कि इसने दोबारा क्यों बोला यार। बाकी एक वीडियो का लिंक मैंने कमेंट्स में दिया है, उसे बिल्कुल मत देखना।